हेलो दोस्तों। सबसे पहले हमने लैपटॉप को प्रॉपर्ली स्विच ऑफ कर लेना है। फिर इसके बेस के पहले इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट करना है। राइट वाला लॉक स्लाइड करके अनलॉक कर देना है और लेफ़्ट वाला लॉक स्प्रिंग वाला होता है, उसे प्रेस करके बैटरी को स्लाइड करके बाहर निकाल लेना है। अभी इसके बेस के सभी स्क्रूज़ को हम खोल लेंगे। इसमें टोटल 12 स्क्रूज हैं। 12 स्क्रूज़ को हम खोल लेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। सभी स्क्रूज़ की साइज़ सेम है। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे अटैच है, सो जो बेस है ये बाहर की तरफ निकलेगा। इसकी जो डीवीडी ड्राइव है इसे हमने स्लाइड करके निकाल लेना है फिंगर टिप की मदद से। अभी हमने पैनल को ओपन करके जो हिंज के स्क्रूज है, जो स्टॉपर रबर के नीचे होंगे हिंज के स्क्रूज, स्टॉपर रबर को ऊपर करके हिंज के स्क्रूज खोल लेने हैं दोनों साइड से। अभी हमने ओपनर को टच पैड और बेस के बीच में जो गैप है उसमें ओपनर डाल के बेस के जो प्लास्टिक के लॉक से इसको हम अनलॉक कर लेंगे। जैसे जैसे ये अनलॉक होगा आपको इसकी साउंड सुनाई देगी। अभी हमने धीरे से बेस को ऊपर की तरफ उठा लेना है। ये आप देख सकते हैं, ये इसकी हार्ड डिस्क है, इसको हम निकालेंगे। ये हार्ड डिस्क, ये 2 रैम की स्लॉट्स है, ये ग्राफिक कार्ड, प्रोसेसर और ऊपर हीट सिंक, ये वाईफाई कार्ड, ये सीपीयू फैन, ये हीट सिंक है, ये 2 स्पीकर्स है। ये हम हार्ड डिस्क खोलेंगे, इस पे 3 स्क्रूज दिए हुए हैं, तीनों को खोल लेंगे। अभी हम हार्ड डिस्क को पकड़ के प्लस कनेक्टर को भी साथ में निकाल लेंगे। कनेक्टर की वायर लगी होगी, इसे अनलॉक करके आपने बाहर निकाल लेना है। फिर कनेक्टर को डिस्कनेक्ट कर देना है हार्ड डिस्क से। इसकी जो केसिंग है इस पे 4 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसको हम खोल लेंगे। इसमें हम ज़ेब्रॉनिक्स की 128 GB SSD डालने लगे हैं, SATA की। इस पे जो केसिंग है इसको रख के इसके 4 स्क्रूज टाइट कर लेंगे।
अभी जो कनेक्टर है इसको हम कनेक्ट कर देंगे एसएसडी के साथ, और जो कनेक्टर की वायर है इसको मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट करके लॉक कर देंगे। फिर इसके जो 3 स्क्रूज है इनको हम टाइट कर लेंगे। अभी हम इसको क्लीन करेंगे। जो फ़ैन है इस पे एक स्क्रू दिया हुआ है, इसको हम खोल लेंगे। एक हिंज पे दिया होता है, हिंज वाली साइड पे, वो खोल लेंगे। एक मदरबोर्ड वाली साइड पे भी दिया है, इसको भी खोल लेंगे। 2 स्क्रू से फ़ैन के। धीरे से फ़ैन को उठाना है और इसकी जो केबल है इसको स्लाइड करके डिस्कनेक्ट कर देना है। अभी जो इसका प्रोसेसर और ग्राफिक चिप के ऊपर हीट सिंक लगी हुई है, इसको हम खोल लेंगे। इनके 6 स्क्रू से इनको हमने खोल लेना है। अब धीरे से हीट सिंक को ऊपर उठा लेना है। इस पे जो पुरानी थर्मल पेस्ट दी हुई है इसको हम साफ़ कर लेंगे कॉटन के कपड़े के साथ। प्रोसेसर और इसकी जो ग्राफिक चिप है दोनों में से साफ़ कर लेंगे। प्लस इसकी जो हीट सिंक के ऊपर पुरानी थर्मल पेस्ट है इसको भी हम साफ़ कर लेंगे अच्छी तरह से। अब ब्रश की मदद से भी जो इसके ऊपर छोटे मोटे पार्टिकल्स रह जाते हैं पुरानी थर्मल पेस्ट के, इसको भी हम साफ़ कर लेंगे। ये हीट सिंक की जो वेंटिलेशन होती है इसको भी प्रॉपर्ली क्लीन कर लेना हमने। बाकी पूरे मदरबोर्ड के ऊपर हमने ब्रश मार लेना है ताकि डस्ट वगैरह इसकी साफ़ हो जाए। अब इस पे हम नई वाली थर्मल पेस्ट ऐड करेंगे प्रोसेसर और ग्राफिक चिप के दोनों के ऊपर। बिल्कुल थोड़ी मात्रा में ही थर्मल पेस्ट आपने लगानी होती है। अब इसके ऊपर हीट सिंक को रख के हीट सिंक के सभी स्क्रूज़ को हम टाइट कर लेंगे। अभी हमने जो फ़ैन है इसको प्रॉपर्ली क्लीन कर लेंगे। इसमें काफ़ी डस्ट वगैरह है, इसको क्लीन करके फिर हम फिक्स करेंगे। ये आप देख सकते हैं इसमें जो लॉक्स बने, ओपनर की मदद से हमने इसके जो लॉक्स है इसको खोल लेना है ताकि जो फ़ैन अंदर से क्लीन हो जाए। इस मॉडल में जो फ़ैन है ये निकल जाता है, ये देखिए फ़ैन निकल गया। इसको जो मोटर है इसको हम साफ़ करके प्लस इसको ऑयलिंग भी कर सकते हैं। और जो फ़ैन निकला हुआ जो इसकी विंग्स है इसको हमने प्रॉपर्ली क्लीन करना है ब्रश के साथ ताकि कोई भी डस्ट पार्टिकल इस पे ना रहे, नहीं तो ये फ़ैन जो चलता है तभी साउंड करेगा प्लस वाइब्रेट करेगा। अभी हम आपको दिखाते फ़ैन को जस्ट एक ड्रॉप ऑयल डालना होता है इसके ऊपर, जो सेंटर वाली पॉइंट है जहाँ पे ये
जो विंग लगेंगे इसके फ़ैन के फेदर्स लगते, ये देखिए। इसको जस्ट ऊपर रखना है हमने, ये ऑटोमेटिकली अंदर चला गया, एकदम स्मूथ घूम रहा है अब ये। अब जो ये स्टील का कवर है इसको ऊपर रख के सभी साइड से प्रेस कर लेना है ताकि जो प्लास्टिक के लॉक से ऊपर आ जाए। अभी जो ये प्लास्टिक के लॉक है इसको हम आयरन, जो सोल्डरिंग का आयरन होती है उससे हम इसे मेल्ट कर देंगे ताकि जो ऊपर की स्टील की पत्ती लगी है बाहर नहीं निकलेगी, प्लस ये सील हो जाएगा। अभी हम फ़ैन को फिक्स करेंगे। सबसे पहले जो फ़ैन की केबल है इसे स्लाइड करके कनेक्ट कर लेना है, फिर फ़ैन को ऊपर रख के इसके जो 2 स्क्रू से इसको हम टाइट कर लेंगे। अभी जो बेस है इसको भी प्रॉपर्ली क्लीन कर लेना है। अभी हम बेस को ऊपर रख के सभी साइड से प्रेस कर लेंगे ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो एक दूसरे के साथ अटैच हो जाए। अभी सभी स्क्रूज जो बेस के हैं इसको हम टाइट कर लेंगे। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए। बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। जो डीवीडी ड्राइव है इसको हमने स्लाइड करके अंदर डाल लेना है। अभी इसकी बैटरी को स्लाइड करके हमने अंदर लगा लेना है, ये ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगी। अभी लैपटॉप को एक बार स्विच ऑन करके चेक कर लेना है। ये आप देख सकते हैं इसका डिस्प्ले एकदम प्रॉपर आ रहा है। अभी हम इस F10 प्रेस किया हुआ है, इसकी बायोस में जाएंगे। शुक्रिया।